नमस्कार, आप ये देख पा रहे हेल्थ केयर जूस रेंज और टॉनिक जो फाइटोटोमी की है। बहुत ही शानदार दोस्त, इस तरह से आप यहाँ देख सकते हैं वेट लॉस जूस। बहुत ही बेस्ट रिजल्ट है वेट लॉस जूस के। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं बेहतर क्वालिटी के साथ दोस्त विगोर भी वैलिडिटी के अवेलेबल है जूस। इम्यूनिटी बूस्टर के लिए दोस्त पीपर, निगरम, तुलसी एंड जिबरली बहुत ही बेस्ट जूस है। सुपर नॉनी बेरीज जिसके अंदर एप्पल है, ग्रेप सीड है, ब्लूबेरी है, केरी बेरी है, ब्लैक एल्बल बेरी है दोस्तों। सी पख्तून का भी समावेश किया गया है। रेड एलोरा जूस, एलोरा भी है दोस्त इसमें। उसके बाद अब यहाँ पे आते हैं दोस्त जो सिरप, यहाँ पे स्टोन की सिरप है, कफ सिरप है, यहाँ पे प्योर एलोरा जूस। दोस्त यहाँ पर आप प्रीमियर क्वालिटी के अंदर स्लिमिंग जूस देख सकते हैं, हार्ट केयर जूस। उसके बाद आप बेहतर तरीके से देख सकते हैं दोस्तों सी पख्तून जूस। बस यहाँ पे आप देख सकते हैं डाइबो केयर जूस। बस यहाँ पे डे क्रीम, नाइट क्रीम। बस फेस वॉश के अंदर बात की जाए दोस्त बहुत ही बेस्ट यूनिक फेस वॉश है जो आप देख सकते हैं। यहाँ पे फॉर्मिंग फेस वॉश है, विटामिन सी है दोस्त, विथ लीम एंड नीम का समावेश किया गया है। बहुत ही प्रचुर मात्रा के अंदर आप देख सकते हैं। यहाँ पर और टी ट्री फेस वॉश भी हैं। और यहाँ पर भी आप अच्छी तरह देख सकते हैं फेस वॉश की रेंज। स्पेशली दोस्त सी पख्तून जूस, माँ नारायणा तेल। तो बात आती है शुगर फ्री पेरी ब्लैक जूस। बहुत ही बेस्ट क्वालिटी के अंदर दोस्त ये जूस जिसके अंदर पेरी जूस के समावेश किए गए हैं। फाइटोटोमी का इम्यूनी बूस्टर जैसे आयुष कवच पाउडर, कैल्शियम सिरप, लिवर केयर, ऐसे मल्टी विटामिन मिनरल सिरप भी बहुत ही शानदार है। रक्त अर्जुन, ब्लड प्रूफायर। यहाँ पे हम देख सकते हैं तुलसी ड्रॉप की रेंज है, बहुत ही बेस्ट कंडीशन। बस यहाँ पे जो मिल्क फ्रो के अंदर बहुत ही बेस्ट क्वालिटी 5 लीटर की मात्रा में अवेलेबल दोस्त मिल्क फ्रो। ये फिर ऑयल की रेंज आती है। शावर जेल के साथ शैम्पू की रेंज, कंडीशनर। प्रचुर मात्रा में तो स्टॉक अवेलेबल है। फेस मास्क रेंज, रियल डायरेक्ट सेलिंग दोस्त। इस तरह से प्रोडक्ट बेसिक कंपनियां बेस्ट तरीके से आमदनी कर सकते हैं। इस तरह से देख सकते हैं दोस्त लगभग बहुत ही विशाल प्रोडक्ट रेंज के साथ फाइटोटोमी आप वर्कआउट करने के लिए हमें संपर्क करें। मैं शंकर सदैव आपके साथ हूँ। बहुत ही शानदार आप देख पा रहे हैं जो मार्ट है दोस्त हमारे फाइटोटोमी का। प्रचुर मात्रा में दोस्त स्टॉक अवेलेबल है। थैंक यू ऑल ऑफ यू।